आगरा में एक परिवार अपना पालतू तोता लापता हो जाने पर परेशान है। अब उसकी तलाश के लिए उसकी फोटो के साथ उन्होंने शहर में कई जगह होर्डिंग लगवाई है। अभी तक आपने शहर में गुमशुदगी के पोस्टर देखे होंगे। ये पोस्टर होते थे किसी इंसान के, मगर आगरा के बोदला रोड पर एक तोते का गुमशुदगी का पोस्टर लगा हुआ है। आप देख सकते हैं, ये बैनर है होर्डिंग, इस पर लिखा है लापता पक्षी। तोते का नाम है माऊ। तोते के मालिक ने बताया कि 5 दिन पहले तोता उनके कंधे पर बैठा था। इसी दौरान वो उड़ गया और बाद में वापस नहीं आया। ये 13 जुलाई की शाम से गायब हो गया, क्योंकि वहाँ कॉलोनी में काम चल रहा था। ये नसैनियों को देख कर डर गया था और उड़ गया। सुनील बताते हैं कि करीब 1 साल पहले घर के पास ही पेड़ टूटने पर उन्हें तोते का बच्चा मिला, जिसे